नमस्कार दोस्तों, यदि मौसम बदलने के कारण आपको भी बहुत ही ज़्यादा सर्दी ज़ुकाम और खांसी जैसी समस्या हो जाती है तो ऐसे में आप सेवन कर सकते हैं बैद्यनाथ महासुदर्शन काढ़े का। इस काढ़े का सेवन करने पर आपको मौसम बदलने के कारण सर्दी ज़ुकाम जैसी समस्या नहीं होगी। साथ ही यह बुखार और बुखार के दौरान आने वाली कमज़ोरी को भी दूर करता है। इस काढ़े का सेवन आप दिन में 2 बार या 3 बार भोजन के बाद कर सकते हैं। सेहत से जुड़ी ऐसी ही जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।